has completed his post-graduation in ophthalmology and passed out from GSET Medical College and KEM Mumbai with gold medal in 1996. He specializes in cataract and laser refractive eye surgery. He's performed more than 20,000 eye surgeries and has conducted innumerable eye camps, seminars, and teaching programs. So he's trained in laser refractive surgery from Germany, and he's the pioneer of LASIK surgery in the Thane district. So currently he is operating as a medical director in Sanjeevani Eye Hospital and Laser Vision Center at Ulhasnagar and at TriVision Eye Hospital at Bandra. So a warm welcome, Dr. Balani. So we are crew and students of Polymath School, and thank you so much for being here with us today to share insights on how we can take care of our eyes. So our school started since the month of June, and since then a lot of us have been spending quite a few hours on a daily basis in front of the screen, because now we all of us are in a very special situation. And while all of us thought that there were things which would have never happened in the confines of a home, kids are doing brilliant work. All the teaching is happening online with the use of all different websites and softwares, and ideas that were once impossible are now coming into practice, which, whether we like it or not, all of us are forced to be in front of our computer screens for a very, very long time. So while all of us are managing our daily schedules and work, I think it's extremely vital for us to take care of our biggest assets here, which are our eyes. And unless we do that, we wouldn't be able to continue being in front of the screen in a healthy way for a very, very long time. So now, without taking much of your time, I would like to hand over the mic to you. And while I do that, I would also request all the students to please ask a lot of questions, because opportunities like this seldom come. And while we have it, we should grab the most out of it. So while you're listening to Dr. Balani, please write down your questions, and we should be able to take them at the end of this session in our question and answer round. Over to you, Dr. Balani. Thank you so much. Thank you for the introduction, Chami. And I'm really honored to be here on this webinar today. Thanks to the management of the school and all the I see a lot of small children, and maybe their parents are also there. So let me first share my screen. So as we discussed, like you would like me to speak in English or Hindi, or maybe mix, because there are a few parents here who will not, and there's a lot of medical jargon in this which will not be easily understandable by all of us. So I would like to speak in Hindi and make it simple for all the parents. As you all know, aap sab jante hai ki jaise Mrs. Chami ne bataya ki ye computer se hum bach nahi sakte, aur चाहे हम चाहें या न चाहे, हमें अपने सारे काम कंप्यूटर पर ही करने हैं. और ये कोरोना कोविड आने के बाद तो कंपलसरी क्लासेस ऑन जो भी है बिजनेस सब 80-90% कंप्यूटर्स पे ही हो रहा है. इस कदर तक कि हम लोग आजकल टेलीमेडिसिन कर रहे हैं, जो पेशेंट्स देख रहे हैं उनको भी ऑनलाइन देखकर उनको सलाह दे रहे हैं. तो कंप्यूटर से हम बच नहीं सकते और हमें कंप्यूटर के साथ जीना है. पर कंप्यूटर्स और ये जो स्क्रीन्स है, मोबाइल्स है और जो लैपटॉप्स है वगैरह सब, उनके उनसे ज्यादा बैठने से या ज्यादा उन पर काम करने से, वी कॉल इट समथिंग लाइक कंप्यूटर विजन सिंड्रोम. इट्स अ नोन एंटिटी, मतलब वो एक मेडिकल कंडीशन है आंखों की, जिसमें ना ही सिर्फ आंखें पर पूरा शरीर इन्वॉल्व होता है. तो हम इसके बारे में बात करेंगे और उससे सिम्टम्स क्या है और उसकी ट्रीटमेंट क्या है और हम ये सब प्रॉब्लम्स को कैसे कम कर सकते हैं, इसके बारे में आज बात करेंगे. कंप्यूटर विजन सिंड्रोम ये क्या है? ये सिंड्रोम ये है कि जो डिजिटल डिवाइसेस हम यूज करते हैं उनके कारण जो आंख पर और जो शरीर पर प्रॉब्लम हो रहे हैं उसे कंप्यूटर विजन सिंड्रोम कहते हैं. इसमें
हम क्यों इतने कंसर्न्ड है? जैसे मैंने आपको बताया, आज एक सर्वे में इंडिया में अराउंड 556 मिलियन लोग ये कंप्यूटर यूज कर रहे हैं, और या कोई तरह का मोबाइल या लैपटॉप या आईपैड्स या जो भी है टैबलेट्स वगैरह यूज कर रहे हैं, और इसमें से 88% लोगों को आई स्ट्रेन है। अब ये आई स्ट्रेन होता है तो क्या होता है, प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है। प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है यानी बच्चे फोकस नहीं कर सकते, बड़े लोग ज्यादा वक्त काम नहीं कर सकते, उनको वेरियस सिम्टम्स होते हैं जिनके बारे में हम बात करेंगे। तो इसके लिए हम लोग इसके बारे में बहुत कंसर्न्ड है, और हमें इससे कैसे बचना है और कैसे इसकी ट्रीटमेंट करते हैं वो मैं आपको आज बताऊंगा। इसके सिम्टम्स क्या है, हमारे पास आज की जो मैं ओपीडी करता हूँ यानी जो पेशेंट देखता हूँ, उसमें 50-60% पेशेंट जो आते हैं वो ये कोई ना कोई सिम्टम लेके आते हैं, जैसे कि आई स्ट्रेन, फटीग यानी टायर्ड आईज, हेडेक है, या फोकस चेंज करने में तकलीफ हो रही है। जब दूर नजदीक से हम दूर देखते हैं तो धुंधला दिखता है, या दूर से नजदीक देखते हैं तो हमें क्लियर नहीं दिख रहा है, तो चेंज ऑफ फोकस में प्रॉब्लम है। पेशेंट्स नेक पेन लेके, शोल्डर पेन लेके, रिस्ट पेन, आर्म पेन, लोअर बैक बैक एक, ये सब प्रॉब्लम लेके मेरे पास नहीं आते पर दूसरे डॉक्टर्स के पास जाते। ब्लरिंग ऑफ विजन हुआ, जनरल फटीग, डॉक्टर पूरा दिन हमको थका हुआ लगता है, हम लोग फ्रेश नहीं रहते, हमारा माइंड फ्रेश नहीं रहता, हमारी आईज फ्रेश नहीं रहती है। उसके बाद जो थोड़े जो बड़े लोग हैं जो कॉन्टेक्ट लेंसेस पहनते हैं, उनको कॉन्टेक्ट लेंसेस के साथ प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, वो अपने कॉन्टेक्ट लेंसेस पहन नहीं सक रहे, या थोड़ा थोड़ा टाइम पहनने के बाद उनकी आईज टायर्ड हो जा रही है। लोग डायरेक्टली बोलते हैं कि हमारी आईज ड्राई हो रही है, हमें आंख में जलन हो रही है, या चुभन हो रही है, इचिंग हो रही है यानी खुजली हो रही है आईज में, आईज रेड रह रही है पूरा दिन, आंख से पानी आ रहा है। तो ये वेरियस सिम्टम्स हैं जो प्रॉब्लम्स लेके हमारे पास पेशेंट्स आते हैं। इसका कंप्यूटर, तो जो कंप्यूटर का यूज या ओवर यूज कहें, ये एक रीजन है, और साथ में एसोसिएटेड फैक्टर्स क्या है, क्यों हो रहा है। एक सबसे पहले लाइटिंग, रूम की लाइटिंग, जो रूम में आप बैठे हो उस रूम की लाइटिंग पे वो डिपेंड करता है। आपका स्क्रीन से डिस्टेंस कि आप बहुत नजदीक बैठे हो या बहुत दूर बैठे हो, आपका पोस्चर यानी आप किस तरह से बैठे हो, क्या आप सीधा बैठे हो या आप झुककर बैठे हो, या आपका कोई पोस्चर में गलती है, या आपका जो चेयर है वो प्रॉब्लम उसमें प्रॉब्लम है, वो एक रीजन है। आपके हेड का एंगल यानी आप ऐसे काम कर रहे हो या ज्यादा ऐसे करके काम कर रहे हो, वो सब, तो इसके बारे में हम सब बात करेंगे वन बाय वन। अभी कंप्यूटर विजन सिंड्रोम हमने आपको बताया कि कितने परसेंटेज लोगों में हो रहा है, और उसके जो बेसिक रीजंस है वो क्या है, तो अब हम इसको ट्रीट कैसे करते हैं। ट्रीटमेंट में एक है विजुअल हाइजीन और हैबिट्स, आपके जो हैबिट्स है और जो विजुअल हाइजीन जो हम बोलते हैं वो, और दूसरा 20-20 रूल। विजुअल हाइजीन के बारे में जब हम बात करेंगे तो ये विजुअल हाइजीन हम कैसे मेंटेन कर सकते हैं, तो पहले स्टार्टिंग फ्रॉम द कंप्यूटर, आप जो फॉन्ट्स यूज करते हो अपने कंप्यूटर पे या लैपटॉप पे या मोबाइल पे, दैट शुड बी कंफर्टेबल। कंफर्टेबल इन द सेंस नॉट टू लार्ज नॉट टू स्मॉल, कंफर्टेबल फॉर योर आईज, उसे पढ़ने में आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, कोई डिफिकल्टी नहीं होनी चाहिए। दूसरा, जो आप कंप्यूटर की जो ब्राइटनेस है और कॉन्ट्रास्ट है उसको सही सेट कीजिए। सही सेट, अगेन ब्राइटनेस और कॉन्ट्रास्ट डिपेंड करता है कि जो रूम की एम्बियंट लाइटिंग है, जो सराउंडिंग लाइटिंग है वो कितनी ब्राइट है, तो अगर वो ज्यादा ब्राइट रखेंगे तो आपको कंप्यूटर को ज्यादा ब्राइट करना पड़ेगा, उसको आप डल रखोगे तो कंप्यूटर ज्यादा ब्राइट हो जाएगा तो उसको आपको कम करना पड़ेगा। तो जो कॉन्ट्रास्ट है, जो लाइटिंग डिफरेंस है, जो बैकग्राउंड लाइटिंग में और आपके कंप्यूटर के लाइटिंग में, उसको हम कॉन्ट्रास्ट बोलते हैं, वो भी इम्पोर्टेंट है। तो ये सब चीजें अगर आप ध्यान में रखेंगे और अपने एडजस्ट करेंगे तो आईज के लिए वो कंफर्टेबल हो जाते हैं। तीसरी बात है जो ब्लिंकिंग टाइम, हम नॉर्मली एक नॉर्मल पर्सन ब्लिंक्स 8-10 टाइम्स अ मिनट अननोइंगली, मतलब इनवॉलेंटरीली, आप न चाहते हुए भी जब आप नॉर्मल दूसरी एक्टिविटीज कर रहे हो आप 1 मिनट में 8 से 10 बार ब्लिंक करते हो, लेकिन जब भी आप डिवाइसेस, डिजिटल डिवाइसेस के साथ काम करते हो या टीवी देखते हो तो आप ब्लिंक करना भूल जाते हो, और खास करके बच्चे वो कंटिन्यूस स्क्रीन को स्टेयर करते रहते हैं बिना ब्लिंक किए बहुत टाइम के लिए। तो इससे क्या होता है, इससे जो आपकी जो टियर फिल्म है आईज में, जो पानी है, टियर्स है नॉर्मल जो आई को वेट रखते हैं,
आई को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं वो आईज में ठीक से स्प्रेड नहीं होते, तो ठीक से स्प्रेड नहीं होते और वो कंटिन्यूसली इवेपोरेट होते रहते हैं हवा के साथ, तो वहां पर स्पॉट्स आ जाते हैं, ड्राई स्पॉट्स बोलते हैं हम जिसको। अब आपने ध्यान दिया होगा कि जब कार के स्क्रीन पर कहाँ पानी है और कहाँ पानी नहीं है बरसात का, ऐसे स्पॉट्स आ जाते हैं तो क्लैरिटी कम हो जाती है। तो हम क्या करते हैं, आपके कार का जो वाइपर है या तो उसको चलाते हैं या कार के स्क्रीन पर थोड़ा पानी डाल के वाइपर से उसको क्लीन करते हैं। तो सिमिलरली हमारे जो आईलिड्स है जब हम ब्लिंक करते हैं तो पूरे पानी को इवनली कॉर्निया के ऊपर स्प्रेड करते हैं, तो उसे स्प्रेड करने से एक तो पूरी आईज मॉइस्चर हो जाती है और जो हमारा रिफ्रैक्टिव सरफेस है वो स्मूथ और इवन हो जाता है, उससे जो लाइट रेज है वो बराबर फोकस होती है। तो इसलिए ब्लिंक करना जरूरी है, हम इसको बोलते हैं कॉन्शियस ब्लिंकिंग। इसका ये मतलब नहीं है कि कोई बच्चे हैबिट लेके आते हैं कि कंटिन्यूअस ऐसे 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 करना, नहीं, हर मिनट में 10-15 टाइम्स एक कॉन्शियस ब्लिंक करना है बस। तो इसके लिए आप रिमाइंडर्स भी सेट कर सकते हो, उसके लिए एप्स भी है जो आपको रिमाइंड करते हैं, पर आप अपने मन में सोच लो कि मुझे ब्लिंक करना है तो आप ब्लिंक करोगे। दूसरी फोर्थ पॉइंट है यहाँ पर, मेंटेन अ गुड वर्किंग डिस्टेंस विद द मॉनिटर। गुड वर्किंग डिस्टेंस मीन इट शुड नॉट बी टू फार, इट शुड नॉट बी टू नियर, इट शुड बी अ ऑप्टिमम डिस्टेंस, यानी कि एक अच्छा डिस्टेंस एक आर्म्स लेंथ पे। एक एडल्ट के लिए ये अबाउट 50 सेंटीमीटर है, बच्चों के लिए इट विल बी अबाउट 40 और मे बी 30 डिपेंडिंग ऑन द हाइट ऑफ द चाइल्ड। तो आपको एक ऑप्टिमम वर्किंग डिस्टेंस मेंटेन करना है अपने कंप्यूटर स्क्रीन से। एक और है इसमें, आप अपनी आईज को मॉइस्ट रखने के लिए एवरी हाफ एन आवर 1 आवर उसको साफ ठंडे पानी यानी कोल्ड वाटर से वॉश करना है। इसका मतलब ये नहीं आपको जोर से स्प्लैश करना है, नहीं, नॉर्मल वॉश करके जेंटली मॉप करना है, रब नहीं करना। नेक्स्ट हम बात करेंगे 20-20-20 रूल। ये 20-20-20 रूल क्या है, ये बहुत ही मीडिया में और हर जगह फेमस हो गया। इसमें बोलते हैं कि लुक एट एन ऑब्जेक्ट दैट इज 20 फीट अवे एवरी 20 मिनट्स ऑफ कंप्यूटर वर्क एंड कीप द ऑब्जेक्ट क्लियर फॉर 20 सेकेंड्स इन ऑर्डर टू रिड्यूस आई स्ट्रेन। यानी आपको क्या करना है, एक एवरी 20 मिनट्स में एक 20 सेकेंड्स का ब्रेक लेना है और अपने खिड़की से 20 फुट से ज्यादा दूर देखना है। ये 20 फुट क्यों है, ये 20 फुट क्या है, हम जब विजन चेक करते हैं तो हम जो विजन चेक करते हैं ये 20 फुट पर चेक करते हैं, हम इसे डिस्टेंस विजन बोलते हैं। और जो विजन हम 20 इंचेस या 2 फुट पर चेक करते हैं उसे हम नियर विजन कहते हैं, और इसके बीच में जो भी विजन है उसको हम इंटरमीडिएट यानी उस बीच की विजन बोलते हैं। तो हम यूजुअली जो कंप्यूटर वर्क करते हैं वो नियर से लेके इंटरमीडिएट विजन में आता है, इसलिए हमारी आईज उस वक्त हमारे आईज के जो मसल्स है अंदर, सिलियरी मसल्स बोलते हैं जिसको, वो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। वो कॉन्ट्रैक्ट क्यों होते हैं, वो एक उससे जो हमारी पुतली है जो प्यूपल है साइज छोटा होता है तो फोकसिंग बेटर होती है। आपने देखा होगा कैमरा के ऊपर लेंस होता है जिसके अगर फोकस होता है तो जब भी आप शटर को छोटा करते हो तो पिन होल हो जाता है, छोटा सा हो जाता है वो शटर, और जब भी लाइट कम होती है तो आप शटर को खोलते हो तो शटर की अपर्चर विड्थ बढ़ जाती है। इसी तरह हमारी आईज भी कैमराज है, वो जब फोकस करती है नियर वर्क के लिए तो हमारे पुपिल्स छोटे होते हैं, हमारी जो लेंस है अंदर वो अकोमोडेट करती है, उसकी शेप है वो अकोमोडेट करती है, तो वो प्लस पावर एड करती है ऑटोमेटिकली। और ये सब कैसे पॉसिबल होता है, जो उसको सिलियरी मसल्स होते हैं उसके अराउंड वो उसे कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, उसे जब ये वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो लेंस अपनी पोजीशन चेंज करती है, पुपिल छोटा होता है और हमारे फोकस है वो दूर से नजदीक पर आ जाते हैं, और ये कंटिन्यूस प्रोसेस होता है अकोमोडेशन। जब भी हम नजदीक में देखते हैं तो अकोमोडेशन होता है, जब भी हम दूर देखते हैं तो अकोमोडेशन रिलैक्स होता है और वो दूर दिखाई देता है। तो इस तरह वो नियर डिस्टेंस चेंज होते रहते हैं, पर जब हम कंटिन्यूसली नियर वर्क करते हैं तो अकोमोडेशन कंटिन्यूसली हमारा सिलियरी मसल कॉन्ट्रैक्टेड रहता है, और वो कॉन्ट्रैक्ट रहने से उसके ऊपर स्ट्रेन आता है। कोई भी मसल, हम 5 किलो का वेट, 10 किलो का वेट कंटिन्यूस बाल्टी आप उठा के रखोगे हाथ में कंटिन्यूस, तो आपके मसल टायर्ड हो जाएंगे। उसी प्रकार से आईज के मसल्स भी टायर्ड हो जाते हैं, और टायर्ड होने के बाद फिर थोड़े टाइम में उसमें फटीग आता है, कभी कभी उसमें अकोमोडेशन स्पाज़म आ जाते हैं यानी फिर वो रिलैक्स ही नहीं होते। इसलिए जब भी हम उस वक्त दूर देखेंगे तो हमको दूर की नजर चीजें ब्लर दिखाई देती है। सो डिफिकल्टी इन फोकसिंग फ्रॉम नियर टू डिस्टेंस, यानी नजदीक से दूर पे फोकस करने में हमें तकलीफ हो रही है।
ये भी एक कंप्लेंट होती है, जो जो कंप्यूटर ज्यादा यूज करते हैं वो लेके आते हैं। तो इसके लिए हम बोलते हैं कि एवरी 20 मिनट्स, अगर 20 मिनट्स नहीं है पॉसिबल तो 30 मिनट्स, 35 मिनट्स। ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपको 20 मिनट्स में उठ के सब अपना काम छोड़ के करना है। बेसिकली इट्स जस्ट टू रिमाइंड यू दैट एवरी हाफ एन आवर 25-30 मिनट्स यू हैव टू गेट अप, रिलैक्स योर आईज, रिलैक्स योर अकोमोडेशन, यानी जो अपने सिलरी मसल्स है उनको रिलैक्स करना है। खिड़की से बाहर देखिए, कोई चीज जो बहुत दूर है उसको देखिए, प्रेफरेबल अगर कोई ग्रीन टी, ग्रीन ट्रीज या ग्रीनरी है उसको देखिए, क्योंकि ग्रीन कलर इज वेरी सूदिंग टू द आईज, उसको देखिए। तो आपके जो सिलियरी मसल्स है वो रिलैक्स हो जाएंगे, आपके आंख को थोड़ा टाइम आराम मिलेगा और आप फिर से अब अपना वर्क रिज्यूम कर सकते हैं। तो ये हुआ 20-20 रूल, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। और हम काम करते समय ये भूल जाते हैं कि हमें रिलैक्स करना है। लोग कंटिन्यूसली 3 घंटे, 4 घंटे, 5-5 घंटे, 6-6 घंटे काम करते हैं लैपटॉप्स पे। तो अगर आपको ये रिमाइंड करना है तो इसके लिए भी वेरियस एप्स है जो आपको विपुल सर और सनम मैम और ये सब बताएंगे, तो आप वो एप्स डाउनलोड करेंगे या आपके टीचर्स उसे डाउनलोड करके आपको रिमाइंड करेंगे कि ठीक है एवरी हाफ एन आवर या 40 मिनट्स हमको एक ब्रेक लेना है और वो ब्रेक में हमारे आईज को रिलैक्स कर। इसलिए अभी मैं इसको जस्ट समराइज करने के लिए 10 सिंपल स्टेप्स आपको बताऊंगा जिससे आप अपने कंप्यूटर रिलेटेड आई स्ट्रेन को कम कर सकते हैं और अपनी आईज को हेल्दी रख सकते हैं। वो क्या है? पहला, जैसे हमने आपको बताया, प्रॉपर लाइटिंग, लाइटिंग एडजस्टेबल टू योर कंप्यूटर स्क्रीन। दूसरा, मिनिमाइज ग्लेयर, ग्लेयर जो ये रेडिएशन या वेव्स निकलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन से उसे ग्लेयर कहते हैं। इसको मिनिमाइज हम कैसे कर सकते हैं? या तो आपके कंप्यूटर स्क्रीन को स्पेशल ग्लेयर रिड्यूसिंग स्क्रीन आते हैं, या आजकल के जो जितने न्यू फोन्स है, स्मार्टफोन्स है, टैबलेट्स है, उन ऑलरेडी वो स्क्रीन कोटेड होते हैं या उनकी क्वालिटी इस हिसाब से होती है कि वो ग्लेयर को कम करते हैं। या फिर तीसरा, आप ब्लू ब्लॉकिंग चश्मा जो होता है वो पहन सकते हैं, या आपके नंबर है ऑलरेडी तो उसको चश्मे को स्पेशल कोटिंग होती है, एंटी रिफ्लेक्टिव कोट ARC बोलते हैं, वो करवा सकते हैं, या ब्लू ब्लॉकिंग चश्मा पहन सकते हैं, जिसके बारे में मैं फिर से लेटर ऑन बात करूंगा। मॉनिटर डिस्प्ले की क्वालिटी, जैसे मैंने बताया, अगर आपका अच्छा मॉनिटर है, अच्छा डिस्प्ले है, तो उसमें ऑटोमेटिकली ग्लेयर रिड्यूस हो जाता है। अपने स्क्रीन को क्लीन रखें, उस पर डस्ट या ऑयल के पैचेस या हाथ के फिंगर इम्प्रिंट्स रहेंगे तो वो भी आई को, क्योंकि आपको ध्यान ज्यादा देना पड़ता है, स्ट्रेन करना पड़ता है, तो आई स्ट्रेन ज्यादा होगा। तो स्क्रीन को क्लीन रखिए। हमेशा अपने स्क्रीन को अपने आई लेवल से नीचे रखिए। जैसे मैंने अभी रखा है, मेरे आई लेवल से नीचे, मुझे थोड़ा सा आई को आई से नीचे देखना पड़ रहा है, मेरी नेक स्ट्रेट है पर आई से मैं नीचे देख रहा हूँ। इससे क्या होता है, अराउंड 30-35 डिग्रीज नीचे रखेंगे तो आपको एक तो नेक के लिए कंफर्टेबल है और दूसरा आईज आपकी लिड से आधी कवर्ड है। जब भी आप नीचे देखते हो तो आई लिड आपका नीचे आता है, नीचे आने से आपकी आई कवर होती है तो आपकी जो इवेपोरेशन आईज में टीयर्स की वो कम हो जाती है, वो टीयर्स की इवेपोरेशन कम हो जाएगी तो आपको ड्राई आईज कम होगी कंप्यूटर यूज के टाइम। इसलिए कीप द कंप्यूटर स्क्रीन स्लाइटली बिलो आई लेवल। अगेन एज आई टोल्ड यू बिफोर, एक 20-26 इंच यानी अराउंड 50 सेंटीमीटर्स डिपेंडिंग ऑन योर हाइट डिस्टेंस फ्रॉम द स्क्रीन, अ कंफर्टेबल डिस्टेंस, आर्म्स लेंथ बोलते हैं जिसको हम। Try to blink more often. I told you 8 to 10 times a minute. Her minute में 8 से 10 time blink कीजिए। 20-20-20 rule, जो आप अपने हिसाब से उसे आधा घंटा या every 40 minutes depending on your lecture, उसमें आपको follow कीजिए। Exercise while sitting. अभी sitting में अपने posture के लिए, अपने back के लिए, neck के लिए, हाथों के लिए जो exercise है, I think Mrs. Charmi is the best person to teach you that. So she will be guiding you on the exercises for the people who are sitting on computers for a long time. And ये सब करने के बाद भी अगर आपका eye strain हो रहा है या आपको धुंधला दिखाई दे रहा है तो आपको एक proper ophthalmologist, qualified ophthalmologist के पास जाके अपना eye checkup कराना है। और अगर नहीं भी है तो once a year eye checkup कराना है। क्यों? क्योंकि बहुत सारे बच्चे बताते नहीं हैं और उनको यह problems होते हुए वो just they take it lightly. And then when they come to us, वो थोड़ा लेट आते हैं, उनको 2-3 साल से आँखों में रिफ्रैक्टिव एरर है या स्क्विंट है या हेडेक है या वो पढ़ाई में अच्छी तरह परफॉर्म नहीं कर सक रहे हैं और उनको रीजन पता नहीं है पेरेंट्स को कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो आई चेकअप कराएंगे तो हमें पता चल जाएगा कि क्या प्रॉब्लम।
आई चेकअप में हम लोग क्या करते हैं, हम आई का प्रॉपर चेकअप करते हैं, उसमें विजन का चेकअप करते हैं, दूर के लिए, नजदीक के लिए, इंटरमीडिएट डिस्टेंस के लिए आपकी विजन चेक करते हैं, अगर उसमें नंबर है तो आपको नंबर करते हैं, रिफ्रैक्शन करके उसका नंबर देते हैं, और अगर कंप्यूटर पे वर्क है तो कंप्यूटर पे वर्क करने के लिए डिस्टेंस के अनुसार जो नंबर को मॉडिफाई करना है उसको क्या कोट करना है वो एडवाइस देते हैं। उसके बाद दोनों आंखें साथ में काम कर रही है कि नहीं, बाइनोक्युलर विजन विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। दोनों आंखें जब साथ में काम करती है तो आपको डेप्थ ऑफ विजन मिलता है, आपका आई स्ट्रेन नहीं होता, और दोनों आंखें इक्वल काम करती है तभी आपकी विजन परफेक्ट होती है। तो वो बाइनोक्युलर विजन की हम टेस्टिंग इवेल्युएशन करते हैं। उसके बाद ड्राई आईज है या नहीं तो उसके लिए टियर फंक्शन टेस्ट होते हैं, जिसमें हम देखते हैं कि टियर आंख में जो पानी है वो एडिक्वेट है कि नहीं, उसके बाद जो पानी की क्वालिटी है वो सही है कि नहीं, जो आपके आंख की इवेपोरेशन है टीयर्स की वो सही है कि नहीं, कि ज्यादा इवेपोरेट हो रहे या कम इवेपोरेट हो रहे, पानी आंख में जमा हो रहा है, और जो आंख का पानी का ड्रेनेज सिस्टम है वो भी चेक करते हैं। तो इसे हमें पता चलता है कि प्रॉब्लम क्या है, अगर ड्राई हो रही है तो क्यों ड्राई हो रही है, अगर पानी आ रहा है तो क्यों पानी आ रहा है आंख से। तो वो करने के बाद हम उस हिसाब से ट्रीटमेंट, ड्रॉप्स, दवाइयां, चेंज ऑफ लाइफस्टाइल वगैरह एडवाइस करते हैं। और जैसे मैंने आपको पहले बताया, इवैल्यूएशन ऑफ वर्क इकोनॉमिक्स, वो हिस्ट्री, जब हम हिस्ट्री लेते हैं पेशेंट की तो हमें पता चल जाता है कि वो क्या प्रॉब्लम है, क्या वो ठीक से नहीं बैठ रहे हैं या ज्यादा टाइम बैठ रहे हैं, या ब्लिंक कम कर रहे हैं, या उनके कंप्यूटर स्क्रीन का प्रॉब्लम है, या उनके आंख में प्रॉब्लम है, उस हिसाब से एडवाइस हम कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि हर एक चीज का ट्रीटमेंट है, स्पेक्टिकल्स दे सकते हैं रिफ्रैक्टिव करेक्शन के लिए, विजन थेरेपी दे सकते हैं अगर किसी के दोनों आंखें ड्यू टू मसल प्रॉब्लम ठीक से काम नहीं कर रही है, तो जो आई के एक्स्ट्रा ऑक्युलर मसल्स होते हैं 6, जो आईज को घुमाते हैं ऊपर नीचे आगे पीछे राइट लेफ्ट अप डाउन एंड वेरियस एंगल्स, उनको इम्प्रूव करने के लिए हम आई एक्सरसाइजेस बताते हैं। वो आई एक्सरसाइजेस करने से मसल पे जो फटीग होता है, जो स्ट्रेन होता है वो कम हो जाता है। और जैसे मैंने आपको पहले बताया, टीयर सब्स्टिट्यूट से आर्टिफिशियल टीयर्स देते हैं, विजुअल हाइजीन के बारे में बता सकते हैं, और वर्क स्टेशन मॉडिफिकेशन, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट वंस अ ईयर फॉलो अप विथ योर आई सर्जन, विच इज प्राइम इम्पॉर्टेंट, बिकॉज हमारे इंडिया में जब तक प्रॉब्लम बढ़ता नहीं है हम डॉक्टर के पास जाते नहीं है। और बहुत बार हमारे पास बच्चों को लेके आते हैं जिनको एम्ब्लायोपिया या स्क्विंट। एम्ब्लायोपिया क्या है? लेजी आई। क्यों? क्योंकि एक आंख में नंबर है, एक आंख में नहीं है, या एक आंख में ज्यादा नंबर है, एक आंख में कम है, बच्चे को पता नहीं चला, क्योंकि जैसा आप जो आंख अच्छी है बच्चा वो यूज कर रहा था और पेरेंट्स को मालूम ही नहीं पड़ा कि उसको दूसरी आंख में नंबर था और वो आंख लेजी हो गई, और बियॉन्ड अ सर्टेन एज उसको फिर हम करेक्ट नहीं कर सकते। तो जितना अर्ली डिटेक्ट करेंगे उसको हम करेक्ट कर सकते हैं। स्क्विंट है, कोई कोई स्क्विंट प्रेजेंट हमेशा रहते हैं, तो वो स्क्विंट मैनिफेस्ट स्क्विंट बोलते हैं हम, वो आप फोटोज, बच्चों के फोटोज वगैरह देखोगे तो लगेगा एक आंख टेढ़ी है या अंदर है या बाहर है, तो स्क्विंट। या फिर एक होता है लेटेंट स्क्विंट या इंटरमिटेंट स्क्विंट, जो बच्चे की आईज टायर्ड होती है तो आंख टेढ़ी हो जाती है, या बच्चा बीमार होता है तो आंख टेढ़ी होती है, और जब बच्चा नॉर्मल होता है तो आंख हेल्दी होता है तो आंख सीधी रहती है, तो मालूम नहीं पड़ता है कि उसको स्क्विंट है, पर उसको वो प्रॉब्लम है, एंड दैट हैज टू बी ट्रीटेड आइदर विद स्पेक्टिकल्स, एक्सरसाइजेस, डाइट सप्लीमेंट्स, एज वेल एज सर्जरी। अगर उन सब चीजों से करेक्ट नहीं होता है तो हम उसका स्क्विंट सर्जरी कर सकते हैं और आंख को नॉर्मल जैसा सीधा कर सकते हैं। अभी ये बहुत कॉमन है, पेशेंट आके पूछते हैं कि वो इंटरनेट से पढ़ते हैं और ये ब्लू लाइट ब्लॉकिंग ग्लासेस है, इसका एक बड़ा फैड चला हुआ है कि ये क्या है। तो ये ग्लासेस को स्पेशल कोट होता है जो ब्लू लाइट एमिट होते हैं, ये जो लाइट एमिटिंग डायोड्स है, जो स्क्रीन्स है हमारे एलईडी स्क्रीन्स, जो लाइट एमिटिंग डायोड्स बोलते हैं एलईडी स्क्रीन्स, उससे ब्लू लाइट एमिट होती है और ये आईज को डैमेज करती है। तो आईज को और रेटिना को, और रेटिना में खास करके मैक्यूला को डैमेज करती है, तो उसको ब्लॉक करने के लिए ब्लू लाइट ब्लॉकिंग ग्लासेस या लेंसेज है जो आजकल चल रहे हैं। ये इसका यूज है, पर अगर आपकी स्क्रीन अच्छा है, आपके कंप्यूटर की क्वालिटी अच्छी है और उसमें ऑलरेडी ये सब दिया हुआ है तो पहनने की जरूरत नहीं है, और अगर आप डे टाइम अच्छे लाइटिंग में काम कर रहे हैं तो ये लगाने की जरूरत नहीं है। पर अगर आप रात को ज्यादा अंधेरे में स्क्रीन पे काम कर रहे हैं तो सराउंडिंग में कोई भी एम्बियंट लाइटिंग नहीं है और जो लाइट आ रही है डायरेक्टली पूरी कंप्यूटर स्क्रीन से आ रही है और आपके आईज में जा रही है, तो आईज को यह हार्म कर सकती है। इसके लिए ब्लू लाइट ब्लॉकिंग ग्लासेस पहनिए, या अगर आपके नंबर वाले चश्मे हैं उनको एंटी रिफ्लेक्टिव कोट, ब्लू लाइट ब्लॉकिंग कोट्स आते हैं, वो करवा सकते।
दूसरा एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन पेरेंट्स आके पूछते हैं कि हम बच्चों को क्या खिलाएं या हम क्या खाएं जिससे आईज की हेल्थ अच्छी रहे। तो मैं हमेशा समझाता हूं कि हमारे जो कंप्लीट इंडियन फूड है, मील है, प्रॉपर मील, वो उसमें सब कुछ है, लेकिन आपको वो ध्यान देना है कि ये सब आप हर एक मील में इंक्लूड करो। कि जैसे कि जो आय का जो आय में जो टियर फिल्म है उसको हेल्दी रखने के लिए ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी ओमेगा थ्री फैटी एसिड हमारे किस कौन से फूड्स में है, वो फिश, अगर आप फिश नहीं खाते हो तो नट्स। नट्स कौन से, वॉलनट, जो अखरोट है वॉलनट, उसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स काफी अच्छी मात्रा में होते हैं, तो आपको वो खाना चाहिए। दूसरे सीड्स है, कौन से सीड्स है, फ्लैक्स सीड्स। जो वेजिटेरियंस है उनको फ्लैक्स सीड्स कॉमनली मिलते हैं, तो फ्लैक्स सीड्स की चिक्की या फ्लैक्स सीड्स का पाउडर या उसको कोई चीज के साथ मिक्स करके आप खा सकते हो, तो इससे ओमेगा थ्री इम्प्रूव होगा और आपका आई हेल्थ अच्छा रहेगा। और जैसे वेजिटेबल्स, ग्रीन वेजिटेबल्स, ग्रीन वेजिटेबल्स तो सबके लिए बहुत ही अच्छे हैं, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स। उसमें और क्या होता है वेजिटेबल्स में, विटामिन ए, विटामिन ए जो ग्रीन वेजिटेबल्स खास करके कैरेट्स बहुत फेमस है, बोलते कैरेट जूस पिलाए, कैरेट जूस पिलाए, कैरेट जूस पिलाएंगे, विटामिन ए मिलेगा, आई की फंक्शनिंग इंप्रूव होगी, लेकिन उससे बच्चे का नंबर नहीं जाएगा। पेरेंट्स कॉमनली पूछते हैं विटामिन ए जूस पिलाऊंगी बच्चे का नंबर ठीक हो जाएगा, उसका चश्मा निकल जाएगा। नहीं, चश्मा नहीं जाएगा, हाँ आई हेल्थ के लिए विटामिन ए जरूरी है, लेकिन उससे चश्मे का नंबर नहीं जाता। दूसरा, स्वीट पोटैटो है, रेड पेपर है, बटर है, इन सब में विटामिन ए की मात्रा अच्छी है। नेक्स्ट है विटामिन बी ट्वेल्व। विटामिन बी ट्वेल्व ज्यादा जो नॉनवेज लोग खाते हैं, मीट्स, एग्स वगैरह, उसमें होता है। अगर आप नॉनवेज नहीं खाते हो तो मिल्क में भी विटामिन ए, विटामिन बी ट्वेल्व होता है, तो वो उससे आपको मिल जाता है। और अगर फिर भी अगर आपको लगता है कि विटामिन बी ट्वेल्व, अगर आपके आपने ब्लड टेस्ट कराया और सीरम विटामिन बी ट्वेल्व लेवल्स लो है, तो उसके सब्स्टिट्यूट्स आते हैं, आप ले सकते हो। विटामिन सी, जिसका आजकल इतना बड़ा ये चल रहा है कि कोरोना के लिए विटामिन सी लो, विटामिन सी लो, विटामिन सी ओवरऑल बॉडी के लिए बहुत सारे एंजाइम्स में सेल्यूलर लेवल पर काम करता है। इससे वो एंटी एजिंग विटामिन भी बोलते हैं हम उसको, वो आई हेल्थ के लिए भी इंपॉर्टेंट है, और ओवरऑल हमारे इम्यूनिटी के लिए विटामिन सी बहुत ही इंपॉर्टेंट विटामिन है। तो ये जो भी खट्टे फ्रूट है, साइट्रस फ्रूट्स, नींबू, ऑरेंज, मौसम्बी वगैरह, और हमारा इंडियन फ्रूट गुआवा, गुआवा में भी विटामिन सी की मात्रा बहुत ही अच्छी होती है। तो इन सब चीजों में साइट्रस फ्रूट, ऑल टाइप्स ऑफ बेरीज, स्ट्रॉबेरी, ब्लूबेरी, ब्लैकबेरी, इन सब चीजों में, चेरीज में, टमाटोज में, ब्रोकोली में विटामिन सी होता है। तो ये सब अगर आप अपने कॉन्शियसली ये सब फूड्स अगर आप अपने डाइट में इंक्लूड करेंगे तो आपके आई हेल्थ के लिए ये बहुत ही अच्छा है। अब हम लोगों ने ये सब हुआ बात, आप हमें क्वेश्चंस पूछ सकते हो, आई एम रेडी, आई एम देयर टू आंसर योर क्वेश्चंस। उससे पहले मैं आपको एक छोटा सा एनिमेशन जो हम लोगों ने बनाया था अबाउट आई हेल्थ वो हम दिखाएंगे, और उसके बाद वी विल टेक द क्वेश्चंस। This I conclude my talk. Thank you. And can we take the questions now?
Thanks a lot, Doctor. That was really nice to hear all the information. So now I would open a webinar for the question and answer. I would request all the parents to raise their hand, and as they raise, I will unmute them so that they can ask the questions. Can I request all the parents to switch on your camera, please, so that we can see you? I will also unmute parents so that if you have any question, you can ask them turn by turn. So you can unmute yourself if you have any questions. So, Doctor, to begin with, I had a couple of questions. I was wondering that if a child is blinking eyes too much, who is doing a virtual school and blinking eyes frequently, is there a matter of concern, or it is good, as you mentioned, that the blinking of the eyes is very much important for our good health of the eyes? See, we get a lot of patients who come with the complaint that the child is blinking too much. Now, this blinking is whether it's a conscious blinking or unconscious blinking, involuntarily blinking. We have to first differentiate that. So, bachche jyada blink kar rahe hain, aise parents apne bachchon ko leke aate hain complaint ke saath. To hum आई एग्जामिन करते हैं, पहले हम लोकल फैक्टर्स रूल आउट करते हैं कि आँख में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है. कभी कभी आँख में इरिटेशन होती है, एलर्जी होती है, देर आर सम बॉयल्स आर देर और सम अदर इरिटेटिंग फैक्टर्स आर देर विच इज कॉजिंग इरिटेशन एंड द चाइल्ड कीप्स ऑन ब्लिंकिंग. तो अगर आँख में कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसका विजन नॉर्मल है, फिर ये मतलब इनवॉलंटरी ब्लिंकिंग है या वॉलंटरी ब्लिंकिंग है. इनवॉलंटरी ब्लिंकिंग मीन्स बच्चा अनोइंगली ब्लिंक कर रहा है. अब बच्चे अनोइंगली ब्लिंक कब करते हैं, जब वो कभी कभी ना अपने फ्रेंड्स को देखते हैं और वो हैबिट डेवलप कर लेते हैं. अगर उन्होंने वो हैबिट करके पकड़ी है तो हम पेरेंट्स को बोलते हैं, देखो जब ये अकेला बैठा है तो वो ब्लिंक कर रहा है क्या. और अगर वो बच्चा अकेले में ब्लिंक नहीं कर रहा है और जस्ट लोगों के सामने ब्लिंक कर रहा है, तो दैट इज अगेन अ फॉर्म ऑफ अटेंशन सीकिंग. बच्चा अटेंशन सीक करने के लिए ऐसे करता है. या अगर बच्चे को कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है तभी भी बच्चे ऐसे करते हैं. या इट इज जस्ट अ नॉर्मल हैबिट विच टेम्पररी हैबिट्स बच्चे लेके आते हैं स्कूल से और वो थोड़े टाइम में चले जाएगी, आप उसको टोकिए वो चले जाएगी. और अगर उसको कोई जेन्युइन प्रॉब्लम है तो वो जेन्युइन प्रॉब्लम हमें सॉल्व करना है. और इन वेरी रेयर केसेस देयर इज समथिंग कॉल्ड टिक्स विच इज अ न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम, मतलब ब्रेन में प्रॉब्लम होता है तो वो इनवॉलंटरीली बच्चे ब्लिंक करते हैं या फेशियल एक्सप्रेशन ऐसे कुछ टेढ़े मेढ़े देते हैं, तो उसके लिए हमको फिर उस हिसाब से उनको न्यूरोलॉजिकल इवेल्यूशन करना पड़ता है और कब मालूम पड़ जाता है कि whether this blinking is normal or abnormal. रही बात जो ब्लिंकिंग हमने कही है, that is about 8, 10, 15 times a minute, which is every 6-7 seconds में a normal blink. That is a normal blink. But beyond that, child is blinking more than 20-25 times a minute, that is abnormal blinking and that has to be investigated. Yeah, that's really helped because काफी बार ऐसे ऑब्जर्वेशन देखे गए हैं कि बच्चा कभी कभी ज्यादा ब्लिंक कर रहा है. एंड हाँ, मैंने कुछ इनवॉलंटरीली भी ऑब्जर्व किए हैं, सो आई विल पे मोर अटेंशन टू दैट. सेकंड, मैं एक सवाल मुझे ये था कि हम जो स्क्रीन से डिस्टेंस की बात कर रहे हैं कि आर्म लेंथ पे डिस्टेंस होना चाहिए, तो आज हम काफी सारे लोग लैपटॉप पे काम करते हैं. एंड आई वाज मतलब मैं ये सोच रहा था कि जब हम लैपटॉप से काम कर रहे हैं तो हम थोड़ा नेचुरली स्क्रीन के नजदीक रहते हैं. अगर डेस्कटॉप पे हैं तो हम कीबोर्ड को आगे पीछे कर सकते हैं, पर जब हम लैपटॉप पे काम कर रहे हैं तो एनी सजेशन जो आप देना चाहेंगे पेरेंट्स को या कुछ. जैसे आपने हमारे एनिमेशन में देखा
कि जब भी आप लैपटॉप पे काम कर रहे हो तो आप लैपटॉप के नीचे कुछ रख सकते हो, लैपटॉप की हाइट चेंज कर सकते हो, या अपनी चेयर की हाइट अगर एडजस्टेबल चेयर है उसको ऊपर नीचे कर सकते हो, और दूसरा भी कंफर्टेबल आर्म्स लेंथ जहां पर आपके शोल्डर्स भी रिलैक्स है, और 90 डिग्रीज पर, 90 एग्जैक्टली 90 नहीं मिलेगा पर रफली 90 डिग्रीज, सो योर फिंगर्स एंड योर हैंड आर रिलैक्स्ड ऑन द टेबल, योर आर्म इज रिलैक्स ऑन द टेबल एंड योर फिंगर्स आर इजिली रीचिंग, सो उस हिसाब से अगर आप पोजीशन एडजस्ट करोगे चेयर की, टेबल की और लैपटॉप की, तो यू विल अचीव ऑप्टिमल. सॉरी आई थिंक थोड़ा नेटवर्क में डिस्टर्बेंस है. मैं नेटवर्क लास्ट, हाँ जी हाँ जी, मैं लास्ट की सेंटेंस में ठीक से समझ नहीं पाया. मैं आई वुड रिपीट कि अगर आप अपना चेयर, टेबल और लैपटॉप एडजस्ट कर लोगे और हर चीज की हाइट भी एडजस्ट कर लोगे, तो आपका जो आर्म्स लेंथ है जो हम बोलते हैं, और जो 90 डिग्री पोजीशन बोलते हैं, वो आप अचीव कर सकोगे, जो कंफर्टेबल होएगा आपके शोल्डर्स के लिए भी, आपके एल्बोज के लिए भी और आपके रिस्ट के लिए भी, और आपके जो फिंगर्स है वो कंफर्टेबली कीपैड तक पहुंच जाएंगे, लैपटॉप के कीपैड तक पहुंच जाएंगे. Thank you. Then these two questions from my side. Yeah. Any other question, parents? Yeah. Hi. I have a question. I am Ravi, father of Arvind. So the children usually don't tell the problems. First of all, they don't know even whether they have any problems in their vision or something. So as a parent, or as a observer, how to identify the problems, I mean vision problems, as early as possible. Looking at their eyes, most of the time, sometimes we may not understand, is there any problem or not? So I wanted to understand how to identify the problems, if there are any, as early as possible. It's a good question. लाइक आई टोल्ड यू बिफोर, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि या तो अगर कोई सिम्टम्स है बच्चे को, अगर बच्चा उस एज में है और स्मार्ट है और बता सकता है कि मुझे धुंधला दिख रहा है, या हेडेक हो रहा है, आंख से पानी आ रहा है, फ्रीक्वेंट ब्लिंकिंग है, या उसके ग्रेड्स का मैं वो मेहनत कर रहा है पर वो फोकस नहीं कर सक रहा है पढ़ाई में, तो पेरेंट्स को शुड टेक दिस थिंग अबाउट इट एंड गेट द चाइल्ड चेक्ड, उसको डॉक्टर के पास ले जाना जरूरी है. पर अगर कोई भी सिम्टम नहीं है तो वंस अ ईयर आई चेकअप इज मैंडेटरी, विच इज अब्रॉड आप जाएंगे तो हर एक मतलब रेगुलर आई चेकअप, डेंटल चेकअप, ईएनटी चेकअप, ये होता ही है, जो मैंने आपको पहले बताया अपने टॉक में कि इंडिया में हम ऐसा नहीं करते, पर अब्रॉड वंस अ ईयर ऑल दीज चेकअप आर मैंडेटरी, मतलब जरूरी है. तो उससे पता चल जाता है, अगर बच्चा नहीं भी बताएगा तो हमें पता चल जाएगा कि उसको कोई प्रॉब्लम है या नहीं है. I will go the next. Good morning, all of you. मेरा प्रश्न ये है कि दादी अम्मा हमेशा बोलती है काजल लगाना चाहिए, कैस्टर ऑयल डालना चाहिए, कोकोनट ऑयल डार्क सर्कल्स को बच्चों को लगाओ, क्योंकि आजकल ऑनलाइन स्कूलिंग बहुत चल रहा है, तो किस हद तक इट इज हेल्पफुल या हेल्पफुल है भी नहीं? See, anything you put in the eye, इफ इट इज अ न्यूट्रल केमिकल, अगर वो न्यूट्रल है, उसमें कोई केमिकल्स नहीं है. काजल तो लुक्स के लिए लोग लगाते हैं, मोस्ट कॉमनली काजल, मस्करा, लाइनर्स वगैरह, आई मेकअप है, दे पुट फॉर लुक्स. उसमें भी अगर काजल इज बेसिकली अ ग्राइंडेड स्टोन, उस स्टोन को क्रश करके काजल बनता है, जो पाउडर बनता है, पाउडर से वो जो भी बनता है, तो कभी कभी उसमें पार्टिकल्स आ जाते हैं, इम्प्यूरिटीज आ जाती है, ऐसे कुछ केमिकल्स आ जाते हैं जो आपके आई को हार्म कर सकते, तो इसके लिए हम तो एडवाइस नहीं करते कि काजल वगैरह लगाए. उसके बाद जो ब्रांडेड काजल है या ब्रांडेड मेकअप लोग यूज करते हैं, मेरे को बोलते हैं पेशेंट डॉक्टर आई एम यूजिंग अ ब्रांडेड मेकअप स्टिल आई एम, तो लोगों को काफी चीजों से एलर्जीज होती है, तो वो एलर्जीज ना हो. आंख में जरूरत क्या है कुछ डालने की? हाँ, आप लुक के लिए कोई पार्टी पे जा रहे हो, ओकेशन पे जा रहे हो, लेडीज है, फीमेल्स है, दे पुट अलाइनर्स एंड मस्करास एंड थिंग्स लाइक दैट, दैट्स ओके, बट इमीडिएटली वन इट शुड बी ऑफ अ गुड ब्रांड, सेकंड you should come and immediately wash it off because it is not required, it is just for looks,
थर्ड जो आपने मेरे को बात की कि आंखों में कैस्टर ऑयल वगैरह वो बिल्कुल नहीं डालना चाहिए, आप विश्वास नहीं करोगे पर हम प्रैक्टिस में देखते अब ये कम हो गया है, पर लोग गोमूत्र, नींबू, दही, दूध, कच्चा दूध, कच्चा घी, मतलब आप सोच नहीं सकते ऐसी ऐसी चीजें आंखों में डाल के आते, और फिर जब भी उनको प्रॉब्लम्स होते हैं वो हमारे पास आते हैं। तो दिस इज नॉट रिक्वायर्ड, भगवान ने सब नेचुरल टीयर्स दिए हैं, टीयर्स में सब कुछ है आपके आई के टीयर्स में, देर आर लिपिड्स, देर आर प्रोटीन्स, देर आर एंजाइम्स, देर आर एंटीबॉडीज, एवरीथिंग इज देर इन द टीयर्स, गॉड हैज मेड एवरीथिंग, भगवान ने सब बनाया है नेचुरल, आपकी सिर्फ टीयर्स हेल्दी होने चाहिए, इट टेक्स केयर ऑफ योर आईज, नो नीड टू पुट एनीथिंग। मैं खुद भी कोई ड्रॉप्स नहीं डालता अनलेस इट इज रिक्वायर्ड, हाँ अगर तकलीफ है, इन्फेक्शन है तो एंटीबायोटिक डालने हैं, इन्फ्लेमेशन है तो एंटी इन्फ्लेमेटरी डालना है, या अगर आपके टीयर्स कम है, देयर इज ड्राई, तो आपको टीयर सब्स्टिट्यूट यू, दैट इज योर डॉक्टर विल एडवाइज यू, बाकी बिना मतलब के आंख में कोई डालने की जरूरत ही नहीं। थैंक यू सो मच फॉर योर आंसर। मैं और एक क्वेश्चन पूछ सकती हूँ विपुल सर? इज गॉन, ओके थैंक यू। मेरा दूसरा प्रश्न ये है कि कई बार हम लोग सेफ्टी मेजर्स, हमको सब पता है जो आपने वीडियो दिखाया, 5 महीने से हम लोग जूम मीटिंग्स अटेंड करते हैं तो सब लोग बोलते रहते हैं, लेकिन फिर भी जब आप काम करने लगते हो तो ये सब कुछ अलग हो जाता है और आप काम में मशरूफ हो जाते हो। तो ऐसे समय में एक लॉन्ग आवर्स का, सपोजिंग मैंने 4 घंटा ऑनलाइन काम किया, तो उसके बाद व्हाट इज द बेस्ट रेमेडी फॉर योर आई, like how you can take care? Yeah. The whole purpose of this webinar is that hamare jo bacche hai, they are the future. They are the future. So agar humko, or they, all of them, whether they like it or they don't like it, they have to work on computers, laptops and screens. Because the world is going towards it. You cannot avoid it. So better we get adjusted and take care what best we can do about it. So unko agar अभी से हम ये हैबिट्स डालेंगे तो वो ब्लिंकिंग की, ब्रेक्स की, आई केयर की, आई हाइजीन की हैबिट्स उनमें अगर पड़ जाए उनके लिए बहुत अच्छा है, उनके फ्यूचर के लिए अच्छा है। दूसरा, जैसे आपने बताया कि आप एंग्रॉस हो जाते हो, 4-4, 6-6 घंटा काम करते हो और उसके बाद क्या करें, उसके बाद आप क्या कर सकते हो, आईज को रेस्ट दे सकते हो, अच्छी डाइट फॉलो कर सकते हो, आईज को साफ ठंडे पानी से वॉश कर सकते हो, और बेस्ट फॉर द आईज इज रेस्ट, लुक फार, क्लोज योर आईज, get adequate sleep 7-8 hours a day, that is the best thing you can do for your eyes. Thank you so much Dr. Balani. Most welcome. So we have one more question in the chat box, and the question says, what can we do about swollen eyes after excessive screen time? Swollen eyes, now what is the reason for the swelling? Is it because of eye strain, or is it because of dryness, or is it because unknowingly the person is rubbing the eyes on watching, when you are working and you are rubbing your eyes? So rubbing is very bad for the eyes. One, so it causes inflammation, matlab sujan aati hai aapko. Two, you are introducing, you are touching the keypad, table, papers and other stuff, and you are introducing organisms, dust into the eyes. So it causes infections and allergies, right? So rubbing is out, so you should not rub the eyes, so swelling will be less. Don't touch your eyes, avoid touching your eyes. And still if you are having swelling, and the swelling is a regular feature, everyday swelling ho rahi hai, to better get an eye exam done, so that we find out whether it is because of dry eyes, or is it because of eye strain, or if it is something else. Puffiness or swelling of the eyes has a lot of reasons. It could be related to the eyes, or it could be also related to the body itself. So we have to do further investigations and find out ki uska, what is the cause. Yeah. Thank you so much for your answer. Doctor, can you suggest some exercise which children can follow on a daily basis, any beside what we discussed till now?
I can suggest a few eye exercises where just to relax the eyes and increase the power of your ciliary muscles to increase your accommodative effort. One is you rotate the eyes all around. Your yoga mein sikhate hai, rotate all around, look left, right, up, down, rotate your eyes clockwise, then anti-clockwise. That is one exercise. Second is we call pencil push-up exercises, where we take a pen or a pencil and we hold it at an arm's length far away. We look far away, and then we look at the tip of the pen or pencil, and then we bring it close to the eyes till it becomes double. And then again we look far, bring the pen in the field of the vision, and then look at the tip, and keep on doing this 10, 15, 20 times, 2-3 times a day. These are called as pencil push-ups. How we have push-ups for the body, these are push-ups for the eyes. So in this, what happens? When you're looking far, you're relaxing the ciliary muscle. When you're focusing for near, you're contracting your ciliary muscle. And then again, you're relaxing and contracting. How you relax and contract a muscle when you want to build it up. Similarly, you're doing this for your eye muscles. And thereby you increase your accommodative amplitude of accommodation, we call, which is a range of accommodation. That's really helpful. Thanks a lot. Parent, I would... Yeah. We have one more question from Mrs. Sonavne. First, I'd like to thank Dr. Sanjeev, sir, for such invaluable information. So my question is, that when my child was 7 to 8 months old, so he got an injury on his right eye with the ball when he was playing with that. So we treated that thing, but from that day or maybe from some days after, he is not getting tears from his eyes. So do you think that is some serious issue for him in future, or what do you think about that? First of all, what was the extent of the eye injury? I don't know the case in detail. So we'd like to study the case, whether what was damaged during the injury. Second, tears are bilateral. So if he had a damage or injury in one eye, why shouldn't the other eye have tears? So definitely, dusri aankh mein pani aana chahiye. Is aankh se agar pani nahi aa raha hai ya dono aankh se kam pani aa raha hai, to कॉमनेस्ट कॉज बच्चों में होता है विटामिन ए डेफिशिएंसी, जिसके कारण ड्राई आईज होती है. तो अगर इफ इज नॉट विटामिन ए डेफिशिएंट एंड स्टिल इज हैविंग लेस टीयर्स, तो वी हैव टू इन्वेस्टिगेट फर्दर. नो, एक्चुअली ही इज नॉट गेटिंग विद टीयर्स ऑन फ्रॉम हिज राइट आई ओनली, मतलब जहां पर उसको हर्ट हुआ था वहां से ही नहीं आ रहा है, फ्रॉम द अदर आई ही इज गेटिंग, बिकॉज टीयर्स आर प्रोड्यूस्ड बाय मेनी ग्लैंड्स इन द आई. There is a main gland under the lid, and there are many accessory glands all around the eye. So injury mein wo sab damage ho gaya, aisa usually hota nahi hai, par phir bhi without examination I cannot guide you too much on that. See the patient and we have to examine, and we have to compare the tear flow. There is something called reflex tears, direct tears, all those things we have to see, and then only we can decide ki. Thanks a lot. This is the window for the question is closing soon. So we would be able to take one more question, last question. If there is any question from the parent side, they can ask right now, or else we would move towards the closing of the webinar. Okay, I have a question. Yeah. Yeah. So a few days ago, I started experiencing dry eyes. So I can say I had dry eyes because I know how dry eyes feel like. So I started using these drops called as refresh tears. But that reminded me of an incident, that because currently it's lockdown and I can't go anywhere to get myself checked. And because I also share a background of working at an eye hospital, I know how like refresh tears are good for this case. But it reminded me of the fact that if
any child or if any parent experiences this and they go to a chemist and pick up any off-the-shelf medication for the eyes. So whether it is advisable or not advisable to, you know, do get into an experience like that. And if at all we do, so is there any online guidance available currently which all of us can resort to? You have a medical background, so you know it is dry eyes. But most of the people, they don't diagnose their dry eyes. And they go to the chemist shop or they go to any shop and they just pick up antibiotic steroid, which is a very common brand, is Pyrimon. Right? Now, Pyrimon is an antibiotic steroid. It is not to be put in the eyes without a doctor's guidance. Log utha lete hai over-the-counter drops. Or kafi bar, whether it is a dry eye or it is a conjunctivitis or it is allergic or it is infective, it is a viral infection, they don't know. Thodi aank red hui, they went to the chemist, wo chemist ne utha ke, arre ye dal lo, 10 rupay ka drop pe dal lo, theek ho jaye. Sometimes it works, most of the time it backfires. Most of the time it backfires. Why? Because if you put steroids in a viral or a bacterial infection, it flares up and the cornea gets involved and it can lead to blindness. We get patients of corneal ulcers. Why? Because they had gone to the chemist, picked up steroid drops and put in their eyes without consulting a doctor. Refreshed tears, I understand they are tears, they are harmless. Theek hai. But again, for mild symptoms, once in a while, that's okay. But if you are having dry eyes on a regular basis, you have to get your eyes checked, because dry eyes also, there are different types. Whether it is an evaporative dry eye, or whether it is a tear deficient dry eye, or whether it is a dry eye secondary to some systemic syndrome in the body, that has to be seen. So you get a proper diagnosis. Otherwise, so it's better you consult a doctor. Thank you. So is there any facility available where we can do an online consultation with you? See, online consultation for your basic problems, I can help you on my on WhatsApp chat or a video call or something like that. But it's better, because eye examination, there are a lot of machines involved, whole OPD setup is involved, lot of tests involved. So we cannot give you a perfect diagnosis unless we see you personally. For your basic problems, I can give you right some drops and temporarily it will get solved, 110%. But it's better you get a complete diagnosis and a complete treatment. So that, you have to come to the hospital. Nowadays, you know, most of us are afraid of going to the hospitals because of the situations which we are experiencing. Yeah. But yeah, I understand that, you know, being a medical professional, all the doctors are maintaining the best high, you know, safety, taking the best safety precautions. And so, yeah, I thank you. Thanks a lot for this amazing webinar. Though I had said that it would be a last question, there is one more question from the parent. And let me just ask that and then we will close the webinar. So the parent is asking that, can a child develop a stammering due to screen time? I'm not sure if it is relevant to our webinar right now, but any... No, it is just a question. Parents can ask anything. No, stammering is not related to the screen time. But if there is a psychological component because of too much use of screens and mobiles and laptops and things like that, indirectly it can cause stammering. But directly due to screen time, there is no correlation, no studies which says that it is because of screen time. Yeah. Right. Okay. So, yeah, so here we will end the session. Thanks a lot, Dr. Balani. So I would request Sanam, I will pass the mic to the Sanam ma'am. Ma'am, over to you. Sure. I think Kanak ma'am, who just asked this question, would like to add something. Yeah. Would you like to? Yes, ma'am. Yes, ma'am. I would like
See, my child has started developing this problem. Just a minute, ma'am. Yeah. मैम मेरा बेटा है ही इज 3.5 years old एंड उसको है स्टार्टेड स्टैमरिंग सिंस आई गेस 2 or 3 months बट देन व्हेन आई टुक हिम टू हिज स्पीच थेरेपिस्ट उन्होंने बताया कि दिस इज ड्यू टू एक्सेसिव स्क्रीन टाइम विच मतलब हमें तो वो बात बराबर नहीं लगी बट स्टिल एज ऑफ नाउ यहाँ पर ज्यादा कुछ ऑप्शन नहीं है कि हम किसी और स्पीच थेरेपिस्ट के पास जा पाए So if sir can help. I think you should take the child to a pediatrician as well as a child counselor. And there are special pediatricians who specialize in children neurodevelopment, where if the children have problems in learning, speaking, stammering and all those things, they will help you better. So you take a second opinion from a neurodevelopmental pediatrician. सर आई वांट मैं ये भी बताना चाहूंगी कि दैट ही इज हेमिप्लेजिक सिंस बर्थ सो सी देयर इज अ न्यूरो इशू अलोंग सो देयर इज अ न्यूरो इशू सो आई थिंक न्यूरो डेवलपमेंटल जो पीडियाट्रिशियंस जो हु आर वर्किंग ओनली इन दिस फील्ड विल हेल्प यू मच बेटर देन दैट इवन इन हिज ओवरऑल कंडीशन या Thank you, sir. Welcome. All right. So moving towards the end, I would just like to say thank you so much, Dr. Balani, for explaining so patiently what are good practices for us to be able to continue working on screen in a healthy and productive manner, from explaining us what the computer vision syndrome is, how to go about visual hygiene, being more conscious about our blinking, washing our eyes with cold water every hour, and if possible, like following this 20-20 rule. But I think most importantly is to start developing these habits from now on, as the future for us and our children worldwide is going to be towards using computers. So thank you so much for this informative session. It has been really extremely helpful. I've changed my setting of my laptop from your video instructions. Thank you. I hope everyone takes home the finer points and it helps everyone. And it was my pleasure interacting with you all and look forward to many more webinars in the future. Thank you. Thanks a lot. And here we will end the session. Thank you, everyone. Thank you, parents, for participating and the teachers.